हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है इलेक्ट्रोमोटिव के इस चैनल में। और बेसिकली मेरे पास है एक कीपैड मॉड्यूल। ये कीपैड मॉड्यूल पे मैं एक सीरीज़ इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ जिसमें मैं 4 से 5 पार्ट्स में शॉर्ट्स वीडियो में आपको समझाऊंगा कि 4x4 कीपैड होता क्या है, कैसे वर्क करता है, क्या फंक्शनैलिटी होती है, सब कुछ। आज की वीडियो में मैं आपको थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दूंगा कि ये 4x4 कीपैड क्यों होता है। तो बेसिकली आपको दिख रहा होगा इसमें 4 रोज हैं और 4 ही कॉलम्स हैं। ओके, तो 4 रोज और 4 कॉलम्स की वजह से ये 4x4 कीपैड मॉड्यूल है। ओके, ऐसा ही एक और आता है जिसमें 3 रोज और 3 कॉलम्स होते हैं, वो 3x3 कीपैड मॉड्यूल होता है। इस सीरीज में मैं आपको समझाऊंगा सब कुछ। ओके, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। एंड नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इसकी लेयरिंग के बारे में। आई होप कि आप नेक्स्ट पार्ट का वेट करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। If you enjoyed this, please like and subscribe.